हिमिनो की डेथ कैसे हुई चेनसो मैन सीरीज में और किसने मारा हिमिनो को, चलिए जानते हैं। हिमिनो ने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था घोस्ट डेविल के साथ, जिसकी हेल्प से वो घोस्ट डेविल का राइट आर्म यूज कर सकती थी और उसके बदले उसने अपनी राइट आई पे करी थी डेविल को एज अ कॉन्ट्रैक्ट। कटाना मैन और हायकावा के बैटल के टाइम हिमिनो ऑलरेडी इंजर्ड हो चुकी थी बाय गन शॉट, बट हिमिनो आकी को मरते नहीं देख सकती थी बिकॉज सी लाइक्स हिम। तो आकी को बचाने के लिए हिमिनो ने घोस्ट डेविल से बोला कि वो उसकी पूरी पावर यूज करना चाहती है इन एक्सचेंज ऑफ हर होल बॉडी। वेल, घोस्ट डेविल कटाना मैन को मारने ही वाला था, तभी अकाना स्नेक डेविल को समन कर देती है जो कि घोस्ट डेविल को खा जाता है एक ही झटके में। हिमिनो की डेथ काफी पेनफुल थी एंड इन द एंड सिर्फ उसके कपड़े बचते हैं फ्लोर पर, बट घोस्ट डेविल वैनिश होते होते डेंजी का चेनसॉ पुल कर देता है, जिसकी वजह से चेनसॉ मैन एक्शन में आ जाता है। हिमिनो के इस डेडली एफर्ट के लिए 1 लाइक तो बनता है। एनिमे से रिलेटेड और ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट जानने के लिए सब्सक्राइब कर ले हमारा चैनल। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।